हाय, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ ठीक होंगे। अनीता देसी स्टाइल में आपका स्वागत है। आज बनाने जा रही हूँ मैं चाय। चाय तो सभी बना लेते हैं, पर मैं जैसे बनाने जा रही हूँ ऐसे मैं आपको बताऊँगी। मैंने गैस जला दी है और इसमें रख दिया मैंने 1 गिलास पानी। और हम चाय बनाते कैसे बनाते हैं आज आपको बताएंगे। चाय बनाएंगे। चाय को में हमने पानी रख दिया है 1 गिलास। उसके आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अपने को। उसके बाद जितना आपको अच्छा लगे इतना आप ले सकते हैं। और हम इसको पानी को अच्छी तरह से पकाएंगे, मतलब उबाल आने तक इसको रखेंगे। और इसमें उबाल आ जाएगा तब उसके बाद में देखते हैं क्या करते हैं। अब देख सकते हैं अब पानी उबल चुका है। दोस्तों, मौसम ऐसा चल रहा है, बदलता खांसी जुकाम से हो रहे हैं, तबीयत सी खराब हो रही है। तो अब हम आज को बताएंगे। अब पानी उबल चुका है और मैंने अदरक कूटी हुई थी 1 चम्मच, इसमें अदरक डाल देंगे। और अदरक को हम अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि इसका अदरक का स्वाद हमें पता लगे। इसको हम ऐसे 5 मिनट हम इसमें पकने देंगे और आँच को हम धीमी कर देंगे। और इसको हम अच्छी तरह से पकने देंगे जब तक अदरक का स्वाद नहीं आ जाए, जब तक हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। देखो ऐसे। देखो पानी, दोस्तों पानी हमारा पक चुका है, मतलब अदरक का पानी पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच चाय की पत्ती। चाय की पत्ती कोई अच्छी होती है, कोई ऐसी होती है कम रंग छोड़ती है, कोई ज़्यादा छोड़ती है। तो मैंने टाटा वाली चाय ली है, 1 चम्मच मैंने डाल दी है। और चीनी डाल रहे हैं उसके बाद 1 चम्मच, 2 चम्मच, मैंने 3 चम्मच चीनी डाले है। आप कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे आप अच्छा लगे आप ऐसे डाल सकते हैं। और अब हम इसको थोड़ी देर पकने देंगे, अच्छी तरह से हम पकने देंगे जब तक ये चाय का पानी पकना है। ऐसे हम इसको पकने देंगे अच्छी तरह से। देखो पानी अब हमारा पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। मैंने 1 गिलास दूध लिया है और इसमें हम डाल देंगे। इसको हम उबाल आने तक इसको पकाएंगे। अब हम इसको उबाल आने तक पकाएंगे। अब चाय में उबाल आ चुका है। अब देखना, अब देखो अब चाय हमारी उबल रही है। इसमें 2 से 3 उबाल हम आने देंगे। देखो चाय को हम ऐसे पकने देंगे, इसमें 2 से 4 उबाल आने देंगे। दोस्तों हमारी चाय अभी बन चुकी है। और ये मैंने मसाला बनाया था, चाय मसाला। तो इसमें बहुत सारे वो हैं, इलायची, लौंग, काली मिर्च और अदरक और दालचीनी, इसमें सब है। अगली वीडियो में आपको मसाले बताऊंगी। ये चाय मसाला है और इसमें हम थोड़ा सा ही 2 चुटकी चाय में ऐड करेंगे। ये चाय मसाला है और इसको हम धीरे से इसमें चला देंगे। आपके खांसी जुकाम, सर में दर्द, ये बहुत अच्छा फ़ायदेमंद है। चाय पियेंगे आप तो ये बहुत आराम करेगा और अच्छी भी लगेगी। आप भी इसको घर पर ट्राई करना। चाय हमारी बन चुकी है।
मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब हम इसको डालेंगे, गैस बंद कर देंगे और हम दोस्तों हमारी चाय बन चुकी है, मसाले वाली चाय। आशा करते हैं आपको पसंद आएगी। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। आप भी इस वक्त घर पर ट्राई करें। धन्यवाद।